मुंह में घुल जाने वाला ढोकला बनाने के लिए सबसे पहले मैंने बेसन ले लिया, उसमें हल्दी, नमक, चीनी, पानी डाल करके इसका बैटर बना लेते हैं और टिन को रेडी कर लेते हैं। फिर इनो डाल करके अच्छे से मिक्स कर देते हैं, सारा बैटर टिन में डाल देते हैं। फिर इसको स्टीम होने के लिए रख देते हैं, 20 से 25 मिनट इसको स्टीम करते हैं। फिर चाकू डाल कर अच्छे से चेक कर लेते हैं, ठंडा करके इसे पीसेस में काट लेते हैं। फिर तड़का लगाने के लिए यहाँ पर पैन ले लिया, उसमें मैंने तेल डाल दिया, हरी मिर्च, करी पत्ता, राई सब डाल करके तड़का लगा देते हैं। इसमें पानी डाल देते हैं, साथ में नींबू और चीनी, नमक डाल देते हैं। उस तड़का रेडी हो चुका, पूरे तड़के को ढोकले के ऊपर डाल देते हैं। तो ये जूसी जो ढोकला है बनके तैयार हो चुका। गाइस वीडियो कैसी लगी है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।